चलो अनार वाले ये परिवार बोलो जी बोलो 200 200 200 300 300 याद रात तिकडे जाईन रे 400 रुपये 400 रुपये कैरेट पूरा लाल आता है सारा उबाल को लाए सही देखो पूरा लाल आता खाली 400 रुपये 400 रुपये खाली 400 रुपये बड़ा बड़ा बोलो ऐसे बहुत निकलते हैं अम्मा खाली 400 रुपये खाली 400 रुपये खाली 400 रुपये खाली 400 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1700 1700 रुपये 1700 रुपये 1700 रुपये करो जी 400 रुपये 400 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये करो जी बड़ी उड़ा के 500 700 रुपये 700 रुपये खाली 700 रुपये माल देखो रे कैसा है 700 रुपये बंदे 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये करो जी ये रे अकेडमी गाड़ी 500 करो बोलो 1000 रुपये 700 बोलो 500 रुपये 600 700 800 900 1000 1000 रुपये मेरे हैं 1000 रुपये 1100 रुपये 1100 मेरे पर 1100 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये जाने 1100 रुपये करोगे आशिफ 2000 रुपये 2000 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2200 रुपये 2200 रुपये 2200 रुपये 2200 रुपये जाने 2200 रुपये 2200 रुपये 2200 रुपये करो जी बोलो 1000 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये 1200 रुपये 1300 1400 1400 1500 1500 रुपये 1500 रुपये जाने 1500 रुपये करो जी बोलो 100 200 300 400 500 500 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये जाने 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये करो जी 1100 1200 1300 रुपये करो रवि बोलो 100 रुपये 200 रुपये 200 रुपये 300 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये करो चंदू बोलो 500 रुपये 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये खाली 700 रुपये हो गए चलो तो एक लगा 700 रुपये खाली 700 रुपये खाली 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 800 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये कैरेट 600 रुपये 600 रुपये करो जी समझती हूँ बोलो देख भाई यहाँ से बोलो 500 600 700 800 900 1000 1000 रुपये 1000 रुपये 1100 रुपये 1100 रुपये एक भी माल कैसा लाल लाल 1100 रुपये 1200 रुपये
1200 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये जाने 1300 रुपये करो जी गोरे वो जाता ले रहे बोलो ये दो चल रहा था क्या ये दो बोलो दो 500 बोलो 500 600 700 800 1000 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1700 1800 1900 2000 रुपये 2000 रुपये करो जी बंदे 1200 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये जाने 1600 रुपये 1600 रुपये 1600 रुपये करो हमारे नाम से बोलो ये बाजार की लाख बोल कलार वाला बोलो ये बोलो जी बोलो 500 रुपये 600 700 800 900 1000 1200 1100 1200 1200 1200 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये करो जी 100 रुपये 700 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 600 रुपये करो जी कलार जी ऐसी कैसे बोलो ये बोलो जी बोलो 1500 रुपये ये बंदी 1600 रुपये 1700 1800 1900 2000 2100 2200 2300 2400 2400 रुपये 2400 रुपये 2400 रुपये 2400 रुपये करो जी बोलो ये बोलो 500 बोलो 500 600 800 900 1000 1100 1200 1300 1400 500 बचे हो 1400 1500 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये करो जी रफीक भंडारी बोलो 100 रुपये 200 300 400 500 600 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये करो चंदू बोलो 200 300 300 400 500 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये हो गए 500 रुपये करो जी बोलो 500 रुपये 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये ये है अच्छा 700 रुपये 700 रुपये करो लोड़ारी 1000 रुपये 1100 1100 1200 1200 रुपये करो जी 100 रुपये खाली 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये खाली 500 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये खाली 600 रुपये 600 रुपये करो जी बोलो ये 3 बोलो 500 600 700 800 900 900 1300 1300 हेलो जी 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये अरे माल 1300 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये करो जी 500 रुपये 500 रुपये 600 रुपये 600 रुपये करो बोलो 200 250 300 400 500 600 600 600 600 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 800 रुपये माल चलो 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 800 रुपये करो 500 लगा बोलो 500
800 600 700 800 900 1000 1100 1200 1300 1400 1500 1500 1500 बोलो 500 रुपये बोलो 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये करो बंदे बोलो बोलो 500 रुपये 500 600 700 800 900 1000 1100 1200 1200 माल नहीं मिला हमारे सड़का पड़का छोड़े ये फोड़ पर क्या ना ये बच्चे बाबा 1500 1500 बच्चे